I am a big engine. I am a big engine. Puff puff puff. मैं बड़ा सा इंजन हूँ, इसे स्टीम इंजन कहा जाता है। पहले ट्रेन भाप से चलती थी, तो आवाज़ कैसी आती है स्टीम इंजन से? जब स्टार्ट होती तो ये हो गई पफ पफ पफ, माने फूंक जैसी आवाज़ आ रही है। पफ पफ पफ। वेटिंग टू सेट ऑफ, वेटिंग मीन्स इंतज़ार कर रहे हैं, टू सेट ऑफ मीन्स स्टार्ट होने के लिए। तो कफ कफ कफ, फिर अलग आवाज़ आती है, छुक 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 छुक। आई ब्लो माई विस्टल, आई ब्लो मैं बजाता हूँ मेरा विस्टल। तो कैसी आवाज़ आती है? टू टू टू। ठीक है। I am a big engine, puff, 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 waiting to set off, cough, cough, cough. I blow my whistle, toot, toot,